इस ठंड के मौसम में बाहर जाते ही बच्चों में कोल्ड और कफ शुरू हो जाती है। मॉम के लिए सबसे मुश्किल होता है सही और जेंटल केयर चूज करना। इसलिए मैंने चूज किया बेबी ऑर्गेनो कंट ब्रश 2+ ईयर किड्स के लिए स्पेशली मेड। इसमें है मुलेठी जो थ्रोट को सूद करता है, अम्बा हल्दी इम्यूनिटी सपोर्ट करता है एंड पुष्कर मूल ब्रीदिंग को कंफर्टेबल बनाने में हेल्प करता है। इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है एंड ये 100% आयुर्वेदिक है। और हाँ, ये नॉन ड्राउजी भी है ताकि बच्चों को स्कूल में नींद ना आ जाए। जब बच्चा कंफर्टेबल हो जाता है तो माँ को बहुत सुकून मिलता है। मॉमीज प्लीज डू ट्राई बेबी ऑर्गेनो कंट ब्रश।